हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो गाइस आज हो रखा है मौसम जो कि आज बारिश होने वाली है। तो आज हम सब हॉस्टल के लड़के सारे छत पे चढ़ गए हैं क्योंकि ये हमारे हॉस्टल की पहली बारिश होने वाली है और सभी लोगों ने सोच रखा है कि आज तो हम पानी में नहाएंगे करके। ये देख सकते हैं, ये मौसम ऐसा होइला है, पूरे चारों तरफ बादल ही बादल। अभी भयंकर बारिश होने वाली है। ये रही हमारी हॉस्टल और ये बारिश होना शुरू हो चुकी है। ये देखो, अभी दिख नहीं रहा, अभी कम बारिश हो रही है, लेकिन अभी आपको दिखाता हूँ। ये नहीं दिख रही होगी आपको, ये मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये थोड़ा कैमरा की क्वालिटी डाउन है तो थोड़ा अच्छे से नहीं दिखेगा। गाइस यहाँ बहुत ज़्यादा भयंकर बारिश होना शुरू हो गई है। ये देखो, मैं भी हॉस्टल में हूँ। ये दिखाता हूँ आपको बाहर। ये देखो, ये कितनी भयंकर बारिश हो रही है। ये देखो, वो अभी बाहर। माय गॉड गाइस, यहाँ पर देखो, ये इतना मौसम खराब हो चुका है, बारिश हो रही है।